नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल ऑटोप्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए तो दोस्तों फिर शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आई एम अभय एंड वेलकम बैक टू ऑटो हब। तो दोस्तों आज जो है मैं जा रहा था अपनी गाड़ी लेके, तो उसमें हुआ क्या कि जो उसकी अल्टरनेटर की बेल्ट होती है वो जो है उससे एकदम से टूट के निकल गई। तो जैसे कि जो भी हमें अल्टरनेटर की बेल्ट के लिए क्या क्या हमें बातें ध्यान में रखनी चाहिए और कैसे वो लॉन्ग टाइम तक चल सकती है, और अगर उसमें नॉइस आने लगे तो कैसे हम उसे बंद कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी जो जैसे कि टूटी है वो क्या हुआ, ब्रेक डाउन हुआ उसका एकदम से। तो वो जो है मैं आपको सारी बातें बताऊंगा, ठीक है, और कितने की आती है बेल्ट वगैरह सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो बने लास्ट तक जो है बने रहिए, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए तो दोस्तों फिर शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, जो मैं आपको पुरानी बेल्ट जो है एक बार चेक करा देता हूँ। ये देखो क्या इसकी हालत हो रखी है फिलहाल। सो ये बिल्कुल जो है ख़राब हो गई थी, ये देखो बिल्कुल टूट रखी है। तो आपको दोस्तों ध्यान देना, अगर ये टूट गया तो इसे चेंज ही करानी है, वरना आपको कहीं भी गाड़ी को ब्रेक डाउन कर सकते हैं बीच रास्ते में। और अब मैं नई वाली जो है आपको चेक करा देता हूँ। ये मैं कोई ब्रांड आपको नहीं दिखा रहा कि आपको ये ब्रांड लेना, आप कोई से भी ले सकते हो, मगर जेन्युइन ही लेना जो भी आपके आसपास मिलती होगी। सो ये कुछ बेल्ट मुझे मिली है, ये आप देख सकते हो। सब करेंगे इसे गाड़ी में इंस्टॉल। सो गाइस, जैसे कि आपने कंप्लीट वीडियो देख ही लिया, तो मैं आपको कुछ चीज़ों से अवेयर कर देता हूँ कि जो मैंने जो बेल्ट अभी खरीदी थी, तो उसमें क्या है, मेरा एसी का जो कंप्रेसर होता है वो चेंज हुआ है। तो कुछ बड़ा कंप्रेसर मेरी गाड़ी में जो लगा हुआ है, ठीक है, उस वजह से क्या हुआ कि जो बेल्ट भी है वो थोड़ी बड़ी लगेगी। सो जो हमारी स्टॉक बेल्ट आती है जो कि हम रिप्लेस कर सकते हैं, वो स्टॉक बेल्ट इसमें नहीं लगी। तो इस वजह से क्या है, मेरा कुछ बड़ी बेल्ट थी तो उससे थोड़ा सा बड़ा साइज़ आ गया। तो कुछ नहीं, वो तो मेरी फिट हो गया, कोई दिक्कत नहीं आई। बट अगर आप जो है अपने साइज़ देख लीजिए, अगर आपके में कंप्रेसर वगैरह चेंज करवाया हुआ है गाड़ी में तो अपना साइज़ वगैरह देख के लीजिएगा। साथ ही साथ जैसे कि मैंने अपनी बड़ी लगवा ली तो हल्की सी बड़ी लग गई थी, तो उस वजह से वो आवाज़ आ रही थी। तो कुछ टाइम तक आती है, फिर हल्की थोड़ी बहुत देर 5-10 मिनट तक आती है उसकी आवाज़, फिर बंद हो जाती है। तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर अगर ज़्यादा बड़ी आ जाए तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि बड़ी जो है ना है, और जो आपकी गाड़ी में साइज़ है वही अच्छे से है। और गाइज जो ये बेल्ट वगैरह है ना, ये आप जो है मैकेनिक के पास ही डलवाएं, क्योंकि वहाँ पे जो टूल्स वगैरह होते हैं और उन्हें पता रहता है कि गाड़ी में कौन सा साइज़ चलना है। आपकी यूज़र मैनुअल में भी शायद आपको मिल जाए लिखा हुआ। सो उसके लिए आप देख सकते हो। वैसे अगर आप खुद लगाना चाहते हो तो खुद भी लगा सकते हो, बाकी आप बाहर भी लगा सकते हो। 200 से 300 रुपये लेबर इनकी रहती है, ठीक है, उसमें वो लगा के दे देते हैं, ठीक है। और बेल्ट के प्राइस की बात करूँ तो बेल्ट जो है आपको 350 से स्टार्टिंग हो जाती है, नीचे से भी स्टार्टिंग हो सकती है, इससे कम की मिल सकती है, ठीक है। मगर जो मेरी फोर्ड वीगो की है वो मेरी 850 रुपये कुछ मिली थी, 850 रुपीज़ की जो है मुझे मिली थी। और प्राइस अप भी जा सकते हैं, डाउन भी जा सकते हो, वो आपके बेल्ट की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।